आपका कौन सा पिंड है? क्या नाम है आपका? करिए जी बहुत कुछ होया यहाँ तो जी अच्छा रोक कर रखे यहाँ सी अच्छा बहुत महीना एक महीना ना यहाँ सी हाँ पूरा खट रहा कोई नहीं नहाते किसी ने नहीं किस नहाते बात से कट रहा है? बिन उठावत थे नहाते गाँव अच्छा। गाँव के अंदर पानी है रे लाल देख ले नहीं तुम की ना महाराज मीट प्लांट का बनी आ रहा है है जी डंगर बढ़ रहे वहाँ कहाँ से आ रहा है जी? ये मीट प्लांट जो इसका नाम मीरा है, मीरा प्लांट है, मीरा प्लांट। हाँ अच्छा ये उसकी चंदे तारंग गंदा पानी के महाता अच्छा हम तारंग अच्छा ये सरपंच कहाँ रहा?